देखु फाइनाली नोज ब्लोइंग हो गला कहीं मुझे जान नी रसुण एत पावर अच्छी आ 2-3 थर देला नोज ब्लोइंग हो गला देखु आपण को रिक्वेस्ट पूरण हो गला मु करदेली आ मु जान नी जे हम बोली नोज ब्लोइंग आ छिंकु छिंकु नोज ब्लोइंग हो गला आ हाय एवरीवन केमती अच्छी आपण मैंने आशा करछि आपण मैंने समस्ते बहुत भलरे थिबे मु भी बहुत भलरे अच्छी आज होची गुरुवार आ गुरुवार रे कोनोसी रेसिपी भी मु देउनी आ कोनोसी ब्लॉग भी दउनी आज हैला पूरा चैलेंज वीडियो नहीं की चली आसी मते आउ थरे आसीथिला रिक्वेस्ट वीडियो करिया पई जो रिक्वेस्ट करथिले जे सिंजिंग चैलेंज करिया पई आ सेति पई मु आउ थरे नॉट सिंजिंग चैलेंज नहीं की पड़े आसीची आ आज मु पूरा दुईटा जिंस रे करिवि आ नॉज ब्लोइंग होउची कि नहीं मु जानिनी आ नॉज ब्लोइंग वीडियो करला को मते भारी कष्ट भी आ मते बांती लागिवो सेति पई मते से सब काई के जानी मते हसना भारी लागिवो मु से दिन सब करि परिबिनी आ जो माने भी रिक्वेस्ट करचंती आ से मन को मु कहि दोची मते काई की भारी ये लागे तने जंती बांती ही जीवो सेंती लागे सेति पे मु से वीडियो करि पारुनी आ देखिया तेबे भी मु चेष्टा करिवि नॉज ब्लोइंग होउची कि नाही मु जानिनी आ केते थरो मु छिंकी पारुची आपण माने देखंतु आज मु दुईटा जिंस रे सेटा कोन कोन देखै दोची फास्ट देखंतु मु रसुण जो चोपाटा आसे सेटा नै आछि आ गार्लिक रो देखंतु तापरे मु एटा सुई धागा नै आछि देखंतु सुई धागा फैन ता दिया हिची ना उडुची देखंतु सुई धागा आ एथरे मु करबी आज नॉज सिंजी आ देखिया केते थरो मु छिंकी पारुची चलंतु देखि नियंतु वीडियोटा आ देखंतु फुल वॉच करंतु आ जो माने मो चैनल ले नुआ अछंती प्लीज मो चैनल को सब्सक्राइब कर दियंतु आ बेल आइकन को प्रेस कर दियंतु ताकि मोर सब वीडियो रो नोटिफिकेशन आपन मान को पाखरे पहुंची परिबो आ फ्रेंड रिलेटिव सह शेयर करिया पे जम्मा भी भूलंतुनी आ मो वीडियो को फ्रेंड रिलेटिव सह शेयर कर दियंतु चलंतु स्टार्ट करनवा आज रो वीडियो फास्ट मु सुई धागा रो स्टार्ट करची देखंतु पूरा देखौची पसिनी मते बेरु ये लागलानी गुदगुदी हलानी मु पूरा क्लोज कैमरा रे देखौची देखंतु नॉज ब्लोइंग हो न हो किंतु आखिरु लुह गड़िबो रहीगला आसु आसु छिंक रहीगला है फाइनाली गोटे छिंक हो गला आखि भी देखंतु आखिरे टिके छळ छळ पानी बाहरी गलानी आ नॉज ब्लोइंग मोर जम्मा भी हुएनी आ मु सेटा भारी मते असना लागे मु से दिन सब करि पारिबी देखि मु कहे के कहि तो जमा करि पारिबिनी आ देखंतु मते पूरा पाखरु देखौची बहुत गुदगुदी होची छिंक आसु न आसु गुदगुदी होची दुई थर छिंक साली
आसु आसु छिंकटा रहीगला भितरे रही आ थरे ट्राई करूची। एत समय ट्राई कले दुईटा छिंक आसी छिंक आसुनी किंतु गुदगुदी होची। आज फ्रेंड्स मैंने साड़ी पिंधि देखा तो जेहेतु आज गुरुवार अच्छी ना से साड़ी पिंधि पूरा येलो रेड कलर साड़ी देखा तो मुझे देखी दूसरी आपण मन को। चलो पुणी ट्राई करिया जे पर्यंत छिंक न आसी ट्राई चली। चैलेंज वीडियो कला बहुत मजा लगुच कहीं आमे है हाउस वाइफ घर कम सह आम रोसईबास कलु खाइलु पीलु आराम से टिके सोई पड़लु वीडियो एडिटिंग करदे छाड़देलु जहाँ रोसई करदे एडिटिंग कलु पब्लिश कलु छाड़देलु आउ सबू जिनस कला बेलू आमको जो तकलीफ टिके लगुच किंतु तकलीफ सह मजा भी लगुच। टिके भी नोज ब्लोइंग होनी देखो ये उड़ी जो मुझे धरिकिना रही संपत्ति भाया सतरे धरिकी रही। होनी छिंक ये ट्राई करिया।
ଆସୁ ଆସୁ ରହିଗଲା ପୁଣି ହେଇଗଲେ ଭଲ ନ ରହିଗଲେ ଭାରି ଅଖାଡ଼ୁଆ ଲାଗେ ନା ଥଣ୍ଡା ହେଇଥିଲେ ବି ଯଦି ଛିଙ୍କଟା ହଉଥିବ ତୋର ବନ୍ଦ ହେଇଯିବ ତ ଭାରି ଅଖାଡ଼ୁଆ ଲାଗେ। ଗୁଦଗୁଦି ହଉଛି ବେଶୀ ଦେଖନ୍ତୁ ନଜ୍ ବ୍ଲୋଇଂ ହେଇଛି ଦେଖନ୍ତୁ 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 ଆଜି ଲଞ୍ଚ ବ୍ଲୋଇଂ ହେଇଛି ଭାରି କଷ୍ଟ ଏ ଭିଡ଼ିଓ କରିବା ପାଇଁ ଦେଖନ୍ତୁ ଫାଇନାଲି ନଜ୍ ବ୍ଲୋଇଂ ହେଇଗଲା କାହିଁକିନା ମୁଁ ଜାଣିନଥିଲି ରସୁଣର ଏତେ ପାୱାର ଅଛି ଆଉ 2-3 ଥର ଦେଲା ପରେ ନଜ୍ ବ୍ଲୋଇଂ ହେଇଗଲା ଆଉ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ ପୂରଣ ହେଇଗଲା ମୁଁ କରିଦେଲି ଆଉ ମୁଁ ଜାଣିନଥିଲି ଯେ ହବ ବୋଲି ନଜ୍ ବ୍ଲୋଇଂ ଆଉ ଛିଙ୍କୁ ଛିଙ୍କୁ ନଜ୍ ବ୍ଲୋଇଂ ହେଇଗଲା ଆଉ ଦେଖନ୍ତୁ ଫାଇନାଲି ଆଜି ନଜ୍ ବ୍ଲୋଇଂ ହେଇଗଲା ଆପଣଙ୍କ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ ମୁଁ ପୂରଣ କରିଦେଲି ଆଉ ଭିଡ଼ିଓକୁ ପୁରା ଲାଇକ୍ କରିଦେବେ ଆଉ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଲାଷ୍ଟ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଆଉ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ରିଲେଟିଭ ସହ ପୁରା ଏନ୍ଜୟ କରନ୍ତୁ ସେୟାର କରିକି ଆଉ ରହୁଛି ନମସ୍କାର ଆଉ ଗୋଟେ ଭିଡ଼ିଓ ନେଇକି ଆସିବି କାଲି ଦମଦାର ଭିଡ଼ିଓ ନେଇକି ଏବେ ତ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ ଭିଡ଼ିଓ ଚାଲିଛି ଆଉ ଆପଣଙ୍କ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ ପୂରଣ କରିବା ଚାଲିଛି ଆଉ ଯାହା ଯାହା ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ ରହିଲା କମେଣ୍ଟ ସେକ୍ସନରେ ଲେଖିବେ ମୁଁ ନିଶ୍ଚିତ ଟ୍ରାଏ କରିବି କରିବା ପାଇଁ ଆଜି ମୁଁ ତାନେ ଜାଣିନଥିଲି ଯେ ନଜ୍ ବ୍ଲୋଇଂ ହେଇଯିବ କରୁ କରୁ ନଜ୍ ବ୍ଲୋଇଂ ହେଇଗଲା ମୋତେ ଭାରି ମାନେ ଖୁସି ଲାଗିଲା ଆପଣଙ୍କ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟଟା ମୁଁ କରିପାରିବି କି ନ କରିପାରିବି କହୁଥିଲି ଭିଡ଼ିଓରେ କିନ୍ତୁ କରିଦେଲି ଚାଲନ୍ତୁ ଆଉ କ'ଣ କ'ଣ ଦେଉଛନ୍ତି ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ ସବୁ କରୁଛନ୍ତି ଆପଣ ମୋତେ ରହୁଛି ନମସ୍କାର ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ ଥ୍ୟାଙ୍କସ୍ ଫର୍ ୱାଚିଂ ବାଏ ବାଏ।